यह कविता भाई सोनू मरावी के द्वारा लिखी गई है। आज वे संसार में नहीं हैं, लेकिन उनकी यह कविता आज भी सुनने के बाद युवाओं को प्रकृति प्रेम के लिए प्रेरित करती है। उन्हें नमन है, उनको क्रांतिकारी जोहार सोनू मरावी को, कि मेरा आदिवासी होना काफ़ी है, मेरी हत्या के लिए नक्सली और मुखबिर होना तो बस एक बहाना है। मेरी माटी पर है नज़र तुम्हारी, मेरी माटी पर है नज़र तुम्हारी, विकास और समरसता तो बस एक फसाना है। छीन लेना चाहते हो मेरी सारी संपदाएं जो प्रकृति ने दिया है मुझे बड़े प्यार से, मैंने संरक्षण किया है सबका, उसे तुम लूटना चाहते हो व्यापार से। गहरा है इतिहास मेरा, अलिखित मेरा संविधान था प्रकृति प्रेम का अद्भुत मिश्रण, गोंडवाना का माटी भी महान था, गोंडवाना का माटी भी महान था। लूट लिया तुम सबने मेरी सारी संपदाएं, किया प्रकृति से खिलवाड़ तो आएंगी आपदाएं। मैंने नदियों संग जीना सीखा, पेड़ों संग बढ़ना सीखा, पक्षियों संग बोलना सीखा, पशुओं संग चलना सीखा। मैं जंगल में रहकर उसी के रूप में ढला हूँ, प्रकृति के आंचल में मुस्कुरा कर पला हूँ। पर उनकी क्रूर नज़र से मैं बचना पाया, अपने माटी वन संग रखना पाया। चंद कौड़ी के लालच में लुट गए मेरे माटी और वन, छोड़ मेरी मातृभूमि का हुआ मेरा विस्थापन। अब दर दर भटक रहा हूँ, रोजी रोटी मकान के लिए, मेरा आदिवासी होना काफ़ी है, मेरी पहचान के लिए, मेरा आदिवासी होना काफ़ी है, मेरी पहचान के लिए। फिर से सोनू मरावी भाई को क्रांतिकारी हुल जोहार। साथी, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब अवश्य करें। जय झारखंड, जोहार झारखंड, जय।